बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम रिमशा अशरफ। पहला टेस्ट है बेटा होमवर्क का आपका। एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। यस जी, वो डिवाइसेस जो कंप्यूटर को डाटा फराहम करती हैं। ठीक है, शाबाश बेटा, लिखना शुरू कर दें। वेरी गुड। यस, वेरी गुड बेटा, शाबाश। आपका स्कोर है 53। 50 से ऊपर स्कोर है, तो लिहाजा आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। शाबाश बेटा, वेरी गुड।